श्री नाकुड़ा पार्षद भगवान की जय। ओम नमो ओरियंतानम नमो सिद्धानम नमो आयरियानम नमो वज्रायनम नमो लोये सर्वसावनम ऐसो पंच नमकारो सर्व पाव पनासनु मंगलानं च सर्वेषिं परमं हवै मंगलम। ओम नमो श्री नाकोड़ा पार्षणाताय नमः सर्वेषु संगेषु सुखम सौभाग्यम जयम विजयम कुरु कुरु स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ब्लूं अरहं नमः। ओम ह्रीं श्रीं पुट पुट स्वाहा। ओम नमो श्री नाकोड़ा पार्षणाताय ह्रीं श्री दंडेन पद्मावती श्री नाकोड़ा भैरव देवाय सहिताय अट्टे मट्टे क्षुदान स्तंभय स्तंभय दुष्टान चुरय चुरय मनवंचित पुरय पुरय रिद्धिं रिद्धिं कुरु कुरु स्वाहा। ओम ह्रीं क्लीं नमोस्तु श्री नाकोड़ा भैरवाय आकर्षणाय प्रयायन्तु ग्राम ग्रीं सुघोषय स्तंभय हरिवंदय महालक्ष्मी अनय वसत स्वाहा। श्री नाकोड़ा भैरव सुपकारी गुण गावे दुनिया सारी भैरव की महिमा अति भारी भैरव नाम जपे नर नारी जिनवर के है आज्ञाकारी श्रद्धा रखते संकेत दारी प्रातुत जो भैरव जाता रिद्धि सिद्धि सब संपत पाता। भैरव नाम जपे जो कोई उस घर में नित्य मंगल होए नाकोड़ा लाखो नर आवे श्रद्धा से प्रसाद चढ़ावे। भैरव भैरववान पुकारे सब भक्तों के कष्ट निवारे भैरव दर्शन शक्तिशाली दर से कोई न जावे खाली जो नंडी तुम तुमको जावे भूत पास आने नहीं पावे। ढकन छो मंत्र हो जावे दुष्ट देवाड़े नहीं आवे मारवाड़ की दिव्य मणि है हम सबके तो आप धनी है। कल्प तरु है प्रतीक भैरव इच्छित देता सबको भैरव आदि व्याधि सब दोष मिटावे सुमिरित भैरव शांति पावे। बाहर पर्दे से जावे नर नाम मंत्र भैरव का लेकर चौकड़िया दूषण मिट जावे काल राहु सब नाठ जावे परदेसा में नाम कमावे धन बोरा में बरकर लावे। तन ने साता मन ने साता जो भैरव को नित्य मनाता मोटा डूंगर ना रहवासी और सुनत्या दौड़िया हासी जो नर भक्ति से गुण गासी पावे नर रत्नों की राशि श्रद्धा से जो शीश झुकावे भैरव अमृत बरसावे। मिलजुल सब नर फेरे माला दौड़िया आवे बादल काला वर्षारी जड़िया वर्षावे धरती मारी प्यास बुझावे अन्न संपदा भर भर पावे चारों ओर खुशहाल बनावे। भैरव है सच्चा रखवाला दूसर मित्र बनाने वाला देश देश में भैरव गाजे खुट खुट में डंका बाजे है नहीं अपना जिनके कोई भैरव सहायक उनके हुई। नाभि केंद्र से तुम्हें बुलावे भैरव झटपट दौड़े आवे भूखिया नर की भूख मिटावे प्यासे नर को नीर पिलावे इधर उधर अब नहीं भटकना भैरव के नित्य पांव पकड़ना। इच्छित संपदान मिलेगी सुख की कलियां नित खिलेगी भैरव गण करता के देवा सेवा से पाते नर मेवा। कीर्ति रत्न की आज्ञा पाते उपमा हाजिर सदा बजाते। ओम ह्रीं भैरव ओम बम भैरव कष्ट निवारण भोला भैरव नैन मुन धुन रात लगावे सपनों में वो दर्शन पावे। प्रश्नों के उत्तर झट मिलते रास्ते के संकट सब मिटते नाकोड़ा भैरव नित्य ध्याओ संकट मेटो मंगल पाओ। भैरव जपंता मालम माल बुझ जाती दुखों की ज्वाला नीतु जो चालीसा गावे धन सुख से घर स्वर्ग बनावे। भैरव चालीसा पढ़े मन में श्रद्धा धार कष्ट कटे महिमा बढ़े संपतो तपार जिन क्रांति गुरु राज के शिष्य मणि प्रभु राय भैरव के सानिध्य में ये चालीसा। श्री संकेश्वर के दर्शन कर पूजू गोड़ी जी पाई श्री नाकोड़ा से नवनिधि मिले दर्शन से दुख जाए। श्री नाकोड़ा भैरव समृद्ध तारो नाम जीवन सुखी कर जो आप सिद्धि समधि ना धाम। अनेक मुसीबतों से लिपटाया हूँ तेरे दर बगैर सहारा लिए नहीं जा सकता अपने घर। तेरा सहारा जिसने हर काम में ले लिया है उसका जीवन अनेक संकटों से दूर हो गया है। देव नित्य मांगता हूँ भीख तेरे दिव्य दर्शनों की एक बार तू दिखाई दे सूरत अपने भव्य मुखड़ी की।
तेरे पास आने पर हर मुसीबत भाग जाती है, तेरे द्वार चढ़ने पर हर राह नजर आती है। श्री नाकोड़ा भैरव का जिस घर में नाम लिया जाता है, सवेरे उठते ही उसका सब काम बन जाता है। जिस घर में नहीं हो पाती, काफी समय से संतान आपकी भक्ति के प्रभाव से उसे हो जाता है गर्भाधान। जो रोगी बहुत दिनों से भोगता अधिक दुख, तेरे दर्शन करने से मिल जावे सर्व सुख। असाध्य रोगियों ने भी तेरे दरबार में सुख को पाया है, दुखियों के दुख हरने में तू सबके सहाय आया है। दुखी जिंदगियों में सुख भरने के लिए तू है प्रसिद्ध, तेरी मानता से सभी जीव बन जाते पूरे स्मरण। तेरे पांव पड़ जाने सभी पाप दूर हो जाते हैं, तेरे दिव्य प्रभाव से अनेकों कष्ट भाग जाते हैं। तू जैसा दयालु रहता अपने सभी भक्तों पर, वैसी ही दया करना भैरवनाथ मुझे अतिम पर। तू है अखुट शक्ति का व्रत उपकारी भंडार, अपने हजारों भक्तों से करता है एक सा ही प्यार। अपने सभी भक्तों पर तू करता एक सी नजर, हर भक्त पर तेरा चेहरा करता पूरा असर। तेरी सुकृपा से उसका जल्दी हो जाए बेड़ा पार, तेरी सुख दृष्टि से दरिद्र भी हो जाते हैं साहूकार। हर दुख को काटने में तू देव पूरा समर्थ, तेरे चरणों में आकर हर भक्त साधता अपना स्वार्थ। तेरा नाम सुनकर दुखी जन सुखी हो जावे, तेरे कदमों में गिरने से मेरे मनोरथ पूर्ण हो जावे। जिसका मनोबल आपके प्रति बहुत मजबूत, उसका शत्रु पक्ष भी क्या बिगाड़ सकता है। हुजूर आप हैं श्री नाकोड़ा तीर्थ के पूरे रक्षक, हर यात्री आपके दरबार में होता है नतमस्तक। आप जैसे दयालु के संपूर्ण सानिध्य में आकर हर जीव सुखी हो जाता आपके दर्शन पाकर। श्री नाकोड़ा तीर्थ की मरुभूमि कितनी सुपवित्र, जहाँ हजारों यात्री आपकी भक्ति में बजाते हैं बाजी। इतनी विपदाओं से गिरा हुआ क्यों ना आवे द्वार, सबको एक जैसा मिलता वहाँ आपका प्यार। जिस धरती पर मैंने आपके दर्शन को पाया है, उसी धरती पर लाखों ने सदा अपने दुखों को भुलाया है। सदा आपका देखा गया है एक सा ही चमत्कार, आकर्षित करता है भक्तों को आपके मुखड़े का प्यार। आपके दर्शन करके अपने आप को धन्य मानूंगा, उस दिन हकीकत में खुश नसीब का भाग पाऊंगा। नौ ग्रहों की पीड़ा भी तेरे नाम से मिट जाती है, अन्य कई पद्रों की शीघ्र ही शांति हो जाती है। हर दर्दी जब तेरा शरण ग्रहण कर लेता है, सभी कष्टों से छुट्टी पाकर तेरी शरण में समा जाता है। अनेक दर्दियों ने तेरी प्यारी याद को हृदय में समावेश कराया है, तुझे नहीं भूल सकता इस जीवन में मेरे प्राणनाथ। जन्म जन्म मिलता रहे सदा आपका एक सा ही साथ, सदा अच्छा बना रहूं ऐसे आशा करता हूं दयालु देव। क्या मैं और भी अधिक सुखी बन सकूंगा कृपालु देव। शरण में आए बात शंका नहीं हो सकती, लवलेश आपके दर्शन करने से मुझे होता है प्रेम विशेष। हर प्रभात उज्ज्वल और संध्या भी वैसी ही चाहिए, श्री नाकोड़ा के प्रभाव से मेरा जीवन शुद्ध हो जाना चाहिए। नित्य जपता रहूं तेरे मूल मंत्र की पांच माला, मेरी अखंड साधना का जीवन में हो जावे उजाला। उज्ज्वल भविष्य की हर आत्मा चिंता क्या करती है, आपके दर्शन से मुझे तो चिंता से मुक्ति मिल जाती है। भैरव शक्ति यंत्र के दर्शन से मुझे होता है कुमार, तेरी शरण में कहीं भी पड़ा रहूं दे दो ऐसा प्यार। क्या इतना अभागी हूं तेरे दर्शन नहीं पा सकता, सभी दोष क्षमा कर दो ऐसा अन्याय नहीं हो सकता। जब से भक्त बना हूँ प्रतिपालक आपके दरबार का, सभी दोष मिट गए जीवन में दूर व्यवहार का। हर रोगी और भोगी तुझे एक से हो स्वार्थ से ध्याते हैं, सभी अपने अपने कार्यों में सफलता को पाते हैं। केवल मैं ही राम जिसका अभी तक नहीं बना था, आपका देव कृपा कर दो शीघ्र हो जावे सुख का। विपदाओं पढ़कर भी तुझे नहीं भूल सकता हूँ, तेरे नाम का जाप जपना तो मैं नहीं छोड़ सकता हूँ। चाहे कितनी मुसीबत में ना अनपढ़ सिर पर तेरा ध्यान नहीं भुला सकता मैं क्षण भर। लाखों भक्त जब तेरे दरबार में सुखी हो जाते हैं, तो मुझसा दरिद्री को न उस स्थान से सुखी हो पाएगा। मुझे देव इसमें शंका लवलेश मात्र भी नहीं रही कि आपके चरण छूने वाले कभी दुखी रहे। जो स्त्री आपका ध्यान धरती है नित्य प्रातः उठकर, वह कभी बांझे नहीं रह सकती जीवन भर। अनेक संकटों से उसका जीवन पार उतर जाएगा, श्री नाकोड़ा पार्श्वनाथ का नाम लेने वाला मुक्ति को पावेगा।
जो विद्यार्थी लेगा आपका सोते उठते शुभ नाम बच्चे से पास होगा, शंका न जान। कोर्ट कचहरी वाला भी तुझे क्यों छोड़ पाएगा, दयाल हरा हुआ केस भी जीत जाएगा आपकी भक्ति से। श्री नाकोड़ा भैरव किसी को कभी आ जावे कुबुद्धि, तेरे नाम मात्र से पल भर बन जावे सुबुद्धि। हर यात्री तेरे दर्शन से अंततः सुख को पाता है, जीवन में वह अनेक वांछित सिद्धियों को पाता है। आपकी हर एक सिद्धि से मिलेगा सुख भरपूर, साथियों का जीवन बना पाएगा प्रेम विभो। आपका जो भक्त होगा किसी से नहीं घबराएगा, क्योंकि आपकी दया दृष्टि का सहारा उसे मिल जाएगा। नाना विध रूप देख कर भक्त चकित रह जाते हैं, रोज नए रंग रूप में जब वे आपको पाते हैं। वार्षिक मेले की छठा भक्तों को करती आकर्षित, छोटे मोटे सभी दर्शक घूमकर हो जाते हैं पवित्र। अगर तेरा नाम लेकर कोई वस्तु छोड़ देता है तो क्षण मात्र में अपना सारा काम बना लेता है। जिंदगी सुखी बनाने में तू सबके सहायक होता है, चरणों का दास बनने वाले का तू प्रतिपालक होता है। हर काम तू सहायक बनने को कहते हैं नायक, निराशाओं को तू आशाओं में जल्दी फेर देता सहायक। हर मुराद की तेरे नाम से सफलता मांगते हैं, कभी निराश नहीं हुए न होंगे ऐसा हम जानते हैं। तेरा सहारा लिया जिस दिन से देव हमने, कभी नाकामयाबी नहीं बने अपने मन में। तेरे सभी भक्तों पर कृपालु एक सी दया रहती है, मुझ गरीब के कामों में भी अवश्य कृपा करनी है। मुझ जैसे अनाड़ी पर देव कृपा दृष्टि बनी रखना, बिगड़े हुए कामों में देव अवश्य सहाय करना। त्रिशूल खटक और तलवार से तू दुश्मनों को मारे, किसी की शक्ति नहीं कि सामने आकर लड़ता रहे। तेरा लाल लाल चेहरा देखकर दुश्मन भाग्य आवे, टंबू की आवाज से थरथर कांपने लग जावे। जब देखता है तेरा कोई भयानक बना हुआ चेहरा तो घबरा उठता उस बेचारे का नाजुक कपड़ा। तू सभी दोस्त दुश्मनों पर रखता पूरा अंकुश, क्या मजाल के कोई तेरे दर्शन से नहीं हो पावे खुश। जिस किसी को सहारा नहीं मिलता तो आता तेरे पास, ऐसे कई दिन दुखी जनों का तू बना हुआ है प्रकाश। तेरी आराधना से हजारों रोगियों के रोग कटते हैं, कितने ही दुखी जन तेरे सहारे हो जाना पड़ते हैं। आदि व्याधि उपाधि को तू मिटाता मिनटों में, भैरव डाकिनी चाकिन तेरे नाम माते से भागती भैरव। भूत प्रेत हो या नर पिशाच नहीं आ सकते तेरे पास, किसी की ताकत नहीं कि फालतू कर जाए बकवास। अनादि काल से तेरा नाम एक सराहा सुप्रसिद्ध, हजारों साधकों ने तुझे दीव मंत्र से किया है। थोड़ी सी दया दृष्टि प्रभु हम पर भी कर डालना, जब से बने तेरे भक्त सदा में संभालना। नया काम तेरा नाम लिए बिगड़ नहीं कर पाएंगे, हर काम में सिद्ध तुम तेरे नाम से कर पाएंगे। इस बात में जरा भी शंका नहीं रखती परमेश्वर की, तू सभी को एक नजर से प्यार करता है परमेश्वर। भयंकर पापों से गिरा दुष्ट आ जावे तेरे पास, तू उसे क्षमा कर उसके जीवन का कर दे विकास। प्रत्येक नर नारी अपने स्वार्थ से तुझे जब ध्याता है, तब तू परोपकारी व्यक्ति से उसे अपने पास बुलाता है। सारे भारत में बना हुआ है जैन धर्म विख्यात, करोड़ों लोगों में तेरा नाम बना हुआ है प्रख्यात। हर जीव तुझे देखकर प्रसन्न होता है मन में, सभी व्याधियों को तू नाश कर देता है उसके तन में। कितने ही श्रद्धालु तेरी शरण पड़े रहते हैं, अनेक विद्याओं से जो हमेशा गिरे रहते हैं। भैरव तू सभी भक्तों के दुख क्षणों में हर लेता है, अनेक चिंताओं से छुड़ाकर तू उन्हें खुश कर देता है। जो व्यक्ति करता है तेरी इस स्तुति का पाठ त्रिकाल, उसके सभी काम धारे जाए तत्काल। इस बात से शंका मत करना लवलेस मात्र भी, क्योंकि सत्य घटना लिखी इसमें भैरव नाथ की। चाहे किसी भक्त को पूछ लेना प्रश्न बिना शंका किए, क्योंकि हजारों बोल जाएंगे अपनी सत्य बात के लिए। ताओ एकांतरा और तिजारा मिट जाए आपकी नजर से, चाहे कितना पुराना क्यों न बन गया समय से। आपकी शुभ दृष्टि मात्र जिन रोगी बन जाते निरोगी, अनेक यात्री आपके दरबार में आते हैं भूखी, तेरे चरणों में सिर झुका कर नित्य प्रणाम करता हूँ भैरवनाथ। दया करना तेरी आस पे जीता हूँ। हर काम तो सहायक बने रहना स्वामीनाथ, करोड़ों का तू प्रतिपालक है, तू को देता है सारा।
मंगल वाली कन्या जो बजे रोज तेरी स्तुति का पाठ, उसी वर्ष उसका विवाह हो जाए संपूर्ण ठाट पर। शंका न करना भक्तों, कभी आप इस देव पर हम सब परिवार श्रद्धा करते पर। विक्रम 2029 के अश्विन शुक्ल श्री आनंददायक स्तुति रचि नेमीचंद जी की शुभ दृष्टि। हर कष्ट के समय आप गुरुवरिया मेरे साथ रहना। अशोक कुमार यति की भैरवनाथ उन्ती सुनना। सभी भक्तों पर भैरवनाथ एक सही ध्यान रखना। आपके चरणों में सूरज मोटी को सदा आपके पास रखना। आओ जी आओ भैरवनाथ हो नाकोड़ा वाले, तुम हो डगरिया वाले, तुम डगरिया वाले। आओ जी आओ भैरवनाथ हो नाकोड़ा वाले। आओ जी आओ दस दिखाओ नाकोड़ा वाले। आते खड़क डारी डमरू की शोभा नारी, 64 युगुनी सात हो नाकोड़ा वाले। अष्टभुजा को धारी शत्रु को दो सोमवारी, मेरे तो तुम ही एक नाथ हो नाकोड़ा वाले। ध्यान तुम्हारो धारो काज मारो सारो, श्री संघ के सिर पर तेरा नाकोड़ा वाले। आओ जी आओ भैरवनाथ हो नाकोड़ा वाले। बट्टू बहु गुणधारी पार्श्वनाथ प्रसेवी वैभवधारी, शक्ति सौभाग्यकारी नप नरितकारी भव्य आनंदकारी। जयति जयति भैरु भक्त संसिद्धिदायी, कर कलित कपाल कुंडली दंडपानी सत का नाम। ओम जय जय जयकारा वारी जय जय जयकारा, आरती उतारो भवजन मिलकर ओम जय जय जयकारा। तुम समकित सुर नर मनमोहक मंगल नितकारा, श्री नाकोड़ा भैरव सुंदर जन्म नारा। खड़ग त्रिशूलधर कप्पर सोए डमरू करधारा, अद्भुत रूप अनोखे रचना मुकुट कुंडल धारा। ओम ईम छाम छमंतारा रिद्धि सिद्धि नमस्कारा, कुशल करे तेरा नाम लिया नित्यान करनारा। रोग शोक धूप धारी धरता वंचित धरतारा, श्रीफल लापसी माथे सुप्री लड्डू तेल धारा। धूप दीप फूल मूल आरती नित्य नये रही वारा, भैया वच करता संग तेरी ध्यानगढ़ धारा। हिम्मत से चित्त में धरता भोगे आनंद धारा। 2000 के शुभ संवत्सर कोष पास रसाला, श्री संग मिलकर करे आरती मंगल श्री माला। ओम जय जय भैरु स्वामी जय जय भैरु, संकट मोचन तेरू कर वाजट तेरु। ओम जय जय भैरु, पहली पौर में करो आरती भाई वंजन भैरु, और रिद्धि सिद्धि के दाता में तुझको हेरू। ओम जय जय भैरु, तुझी पौर में करो आरती तुझना आवे ने डू, मंगल कारण है तू मैं तुझको तेरू। ओम जय जय भैरु, तिजी पौर में करूँ आरती ध्यान धरू तुरु, जिस दिन माला तोरी मैं तो सदा फेरू। ओम जय जय भैरु, प्रातः काल उठकर तोरी आरती सुधमंस करता स्वामी सुधमंस करता, शिवचंद को वरदाता सुरेशचंद को वरदाता मैं तुझे नमन करू। ओम नमो श्री नाकोड़ा पार्श्वनाथाय नमः। सर्वेषु संगेषु सुखम सौभाग्यम जयम विजयम कुरु कुरु स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ग्लूं अर्हं नमः। ओम ह्रीं श्रीं पुट पुट स्वाहा। ओम नमो श्री नाकोड़ा पार्श्वनाथाय, ह्रीं श्री दंडेन पद्मावती, श्री नाकोड़ा भैरव देवाय सहिताय। अट्टे मट्टे शुदान स्तंभई स्तंभई, दुष्टान चुरई चुरई, मनवंचित पुरई पुरई, रिद्धिं वृद्धिं कुरु कुरु स्वाहा। ओम ह्रीं क्लीं नमोस्तु श्री नाकोड़ा भैरवाय आकर्षणाय, प्रयायन्तु ग्राम ग्रीं सुगोसै स्तंभै हरिवंदै महालक्ष्मी आनै वसत स्वाहा। बोलो इस मृत्यु लोक में, इस मृत्यु लोक में, पाताल लोक में, पाताल लोक में, एवं देवलोक में, एवं देवलोक में, जितने भी देवी देवता, जितने भी देवी देवता, जिन मंदिर, जिन मंदिर, जिन स्थान है, जिन स्थान, उन सबको मेरा, उन सबको मेरा त्रिकाल वंदन। अपने अपने माता पिता, अपने अपने माता पिता, गुरुजनों को बार बार वंदन, बारम्बार वंदन। बोलो नाकोड़ा भैरव नाथ की जय, नाकोड़ा पार्श्वनाथ भगवान की जय। बोलो साचा साचा देव की जय।